اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ثم الصلاة والسلام على عبدك ونبيك وصفيك ورسولك وخيرتك من الخلق أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما ابن عمه علي عليه السلام وهو النبع العظيم والصراط المستقيم والقرآن الكريم وهو الصديق الأكبر والفاروق الأعظم وحبل الله المتين وإمام المسلمين ووصي رسول رب العالمين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال صلوات على محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وآل محمد. سامعین محترم، ابتدا میں ہی پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں پالنے والے ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، تمام گناہ صغیرہ اور کبیرہ کو معاف فرما، تمام اقدار کی پریشانی کو دور فرمایا، جنت الباقی کی تعمیر کے اسباب جلد از جلد مہیا فرمایا، تمام مقامات مقدسہ کی حفاظت فرمایا، تمام مقامات مقدسہ کی زیارت نصیب فرمایا، زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرمایا، ہمیں ان کے اعوان و انصار شمار فرمایا، ان تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے، اپنی صحت و سلامتی کے لیے، تمام مؤمنین کی صحت و سلامتی کے لیے، بانیان مجلس کی توفیقات میں مزید اضافے کے لیے مل کر باواز و بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. سامعین محترم، عزیزان گرامی قدر، ان مجالس رضا کے لیے جس آیہ مجیدہ کو بطور عنوان بیان آپ کی خدمت میں پیش کیا، اس کا تعلق سورہ مبارکہ نور سے ہے. آیت کا نشان 36 ہے. اس آیت میں پروردگار عالم کچھ گھروں کو بلند کرنے کا حکم دے رہا ہے، کچھ گھروں کی تعظیم کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. سامعین محترم، ارشاد رب العزت ہوتا ہے کہ فی بیوت اذن اللہ ان ترفع، کہ گھروں میں سے کچھ گھر ایسے ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ نے حکم دیا ہے کہ انہیں بلند کر دیا جائے. ہر گھر کو بلند نہیں کرنا، ہر گھر کے آگے نہیں چھونا، ہر گھر کی تعظیم کرنا مقصود نہیں ہے. پروردگار عالم نے فرمایا اس کی ایک علامت یہ ہے کہ وَيُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، کہ جس گھر میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے اس گھر کو بلند کرنا ہے. یہ ایک علامت ہو گئی اس گھر کو بلند کرنا. آپ کے سامنے کل عرض کیا کہ جس گھر میں تلاوت قرآن نہیں ہوتی، جس گھر میں ذکر الہی نہیں ہوتا، رسول اللہ کی نگاہ میں وہ گھر گھر نہیں ہے بلکہ وہ قبر بھی مانتا ہے. لہذا اپنے گھروں کو منور کیجئے قرآن کی تلاوت سے اور ذکر الہی سے. پھر دوسری علامت
कि जिस घर को बुलंद किया जाना चाहिए वो अलामत परवरदिगार आलम ने क्या जिक्र फरमाई, फरमाया युसब्बिहु लहु फीहा बिल गुदुवि वल आसाल। उस घर की दूसरी अलामत यह है कि इस घर में सुबह और शाम अल्लाह के नाम की तस्बीह की जाती है, इस घर को बुलंद किया जाए। सामने मोहतरम, आप जानते हैं कि अंबिया के घर यहां पर मुराद थे और पैगंबर ने फरमाया कि अंबिया के घरों से भी अफजल घर है फातिमा का, क्योंकि इस घर में जिक्र इलाही भी सबसे ज्यादा होता है और इस घर में तस्बीह खुदा भी सबसे ज्यादा की जाती है। और तस्बीह खुदा ज्यादा किया, बल्कि तस्बीह खुदा की इब्तिदा भी इसी घराने से हुई है। इस घराने ने तस्बीह करना सिखाया कि किस तरीके से तस्बीह की जानी चाहिए। आप साहिब मुताला अफराद हैं और मजालिस सुनते रहते हैं, आप ये सवाल कर सकते हैं कि तस्बीह खुदा तो पहले से की जा रही है, इस घराने से पहले भी तस्बीह खुदा होती थी। खुद जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का सुबह बहुत मशहूर है, उनकी तस्बीहात मशहूर है। इसी तरीके से जनाब इब्राहिम की तस्बीह बहुत मशहूर है, सुब्हु कुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर्रूह, ये जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तस्बीह थी, बहुत मशहूर है। तो इसका क्या जवाब है इस इतराज का, इस घराने से पहले तस्बीह मौजूद थी। तो सामने मोहतरम देखिए, ये घराना जाहिरी तौर पर बाद में आया है, लेकिन ये घराना इतना पुराना है कि फरिश्तों को भी इसने तस्बीह करना सिखाया है, फरिश्तों ने इससे तस्बीह करना सिखाया है। आपके जहन में वो रिवायत मौजूद है कि जब रसूलुल्लाह मस्जिद में तशरीफ फरमा है और रसूलुल्लाह के पास आए जनाब जिब्रील मुलाकात के लिए किसी पैगाम को लेकर आए, या यूं कहूं कि रसूलों के सरदार से फरिश्तों का सरदार मिलने आया और यहां पर मस्जिद में वलियों का सरदार दाखिल हुआ, जैसे ही वलियों का सरदार आया फरिश्तों का सरदार अपना मकान छोड़कर उड़ गया। रसूलुल्लाह ने कहा कि एहतराम क्यों किया जा रहा है, कहा या रसूलुल्लाह उस्ताद के एहतराम में उड़ जाना चाहिए, जब भी उस्ताद आए उड़ जाना चाहिए। अभी मैंने अपने अल्फाज में आपके सामने फरमाया, जनाब जिब्रील ने कहा कि तालीम का हक है मुझ पर, लिहाजा रसूलुल्लाह ने फरमाया जिब्रील कौन सी तालीम, अली ने कौन सी तालीम तुम्हें दी है, कहा या रसूलुल्लाह क्या आप नहीं जानते। देखिए रसूलुल्लाह जानते तो हैं, रसूलुल्लाह क्योंकि इस कायनात की पहली मखलूक है, रसूलुल्लाह सब जानते हैं। दो ही वजह हो सकती है कि रसूलुल्लाह पूछ रहे हैं, एक तो ये कि रिवायत बन जाए और हम तक पहुंच जाए, और दूसरी ये कि अली के फजाइल के सुनने का रसूलुल्लाह को शौक हो रहा है, ये पूछ रहे हैं बताओ कि कब पूछा, कब तालीम दी थी तुम्हें। लिहाजा कहा कि या रसूलुल्लाह अंधेरा ही अंधेरा था जब परवरदिगार आलम ने मुझे खल्क किया, जैसे ही मुझे खल्क किया गया तो परवरदिगार आलम ने पहला मुझसे सवाल किया। आप जानते देखिए फरिश्ते परवरदिगार आलम की ऐसी मखलूक है कि इन्हें जितना इल्म दिया गया है ये उतना ही बोल सकते हैं, इसके आगे इनके पास कोई गुंजाइश नहीं। समझाने के लिए एक मिसाल दूं, मिसाल में कोई मुनाकशा नहीं है, जैसे आप किसी डिवाइस पर कोई चीज इंस्टॉल करते हैं बस वो उतना ही दे सकती है आपको, उसके अलावा कुछ आगे वो आपको नहीं दे सकती। लिहाजा फरिश्ते परवरदिगार आलम की ऐसे ही मखलूक है, जितना परवरदिगार आलम ने इल्म दे दिया बस ये उसी के मुताबिक जवाब देते हैं और उसी के मुताबिक कलाम किया करते हैं। लिहाजा परवरदिगार आलम ने सवाल किया जिब्रील से, फरमाया अब ये सारा रसूलुल्लाह को बता रहे हैं, या रसूलुल्लाह सवाल किया मुझसे कि मन अना व मन अंता, मैं कौन हूं और तुम कौन है। परवरदिगार आलम ने सवाल किया, फरमाया तो मैंने अपने मुताबिक जवाब दे दिया, अना अना व अंता अंता, तू तू है मैं हूं। तो ये जवाब था जिसकी पर्दे के नीचे से आवाज आई, ये तू तू मैं ना करो बल्कि परवरदिगार आलम की बारगाह में इस तरीके से बोलो, अंता रब्बुल जलील व अना अब्दुल जलील इस्मी जिब्राइल, तू रब जलील है मैं तेरा हकीर बंदा हूं और मेरा नाम जिब्राइल है। या रसूलुल्लाह अगर अली ना सिखाते तो मुझे तस्बीह करने का तरीका ना आता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये तस्बीह जो मुझे सिखाई है वो अमीर मोमिनीन ने सिखाई है। साहब ने मोहतरम, लिहाजा ये घराना इतना पुराना है और इतना कदीम है कि फरिश्तों को तस्बीह करना इस घराने ने सिखाई है, और ना जाने फरिश्तों से पहले कितने बरस पहले से ये मखलूक मौजूद है, ये हस्तियां मौजूद है और परवरदिगार आलम की तस्बीह कर रही है। सामने मोहतरम देखिए, जो तस्बीहात इस घराने से हमें मिली वो कई तस्बीहात हैं जो अहले बैत अलैहिस्सलाम ने हमें अता की है। मफातीहुल जिनान किताब भरी पड़ी हुई है,
आपको कई तस्वीरात इस घराने से आपको मिल जाएंगे। इसी तरीके से सही में सज्जादिया में चौथे इमाम से आपको कुछ तस्वीरात मिल जाएंगे। अमीरुल मोमिनीन के किताब नहजुल बलागा से इससे भी हो सकता है कुछ तस्वीरात और कुछ कलाम आपको मिल जाए। लेकिन जो तस्वीर सबसे ज्यादा मशहूर हुई इस घराने से, उसका नाम तस्वीर फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। तस्बीह फातिमा इस घराने की सबसे मशहूर तस्बीह। सामने मोहतरम, अब आज इसी तस्बीह के हवाले से बात करना चाहता हूं कि तस्बीह कहां से आई और कब इसका वजूद आया। देखिए, आप जानते हैं मशहूर मारूफ रिवायत है और इसके हवाले से हमारे पास दो रिवायतें हैं कि आप जानते हैं जनाबे ज़हरा घर का काम खुद किया करती थी और हत्ता के रिवायत में ये बात भी मौजूद है कि शहजादी अपने घर का झाड़ू भी खुद दिया करती थी। ऐसा नहीं कि शहजादी ने कोई काम छोड़ दिया और कोई काम किसी से करवा दिया, नहीं, सारा का सारा काम शहजादी घर का खुद किया करती थी। अब ये बदकिस्मती हमारे माशरे की है कि हमारे यहाँ घर का काम करना ऐब समझा जाता है, जबकि घर का काम करना ऐब नहीं है। सामने मोहतरम, अगर ये घर का काम करना ऐब होता तो दुनिया घर की फाते बना करती, अगर ऐब होता तो सारी दुनिया अंजाम दे रही होती, लेकिन जनाबे ज़हरा ना करती। लिहाजा देखिए, ये घराना ऐसी बुलंदी हुआ है, इस घराने को तशरीफ दिया गया है। यहाँ पर जनाबे ज़हरा घर का काम खुद कर रही है, वहां पर अमीरुल मोमिनीन रोजाना घर से निकल रहे हैं कहा रिस्क हलाल के लिए, रोजाना घर से निकल जाते हैं रिस्क हलाल कमाने के लिए। सिर्फ नमाज ही इबादत नहीं है, रिस्क हलाल कमाना भी इबादत है। रिवायत में मौजूद है कि नबी मस्जिद में थे और तमाम सहाबा नमाज से पढ़कर जब फारिग हो गए बैठे हुए थे तो एक शख्स आया और वो मजदूर था। जैसे ही आया तो रसूलुल्लाह ने उसको आते हुए देखा तो फौरन उसके इहराम में खड़े हुए और पहले उसके हाथों को छुआ, फिर उसे सीने से लगाया और सहाबा कहते हैं सीने से ऐसे लगाया कि उसके सीने की मंडी रसूलुल्लाह के सीने पर लग गई। तो सारे सहाबा कहने लगे, या रसूलुल्लाह, ये इज्जत हमें तो नहीं मिली कभी जैसे इसको मिल रही है। कहा, जैसी इबादत ये करके आ रहा है वैसी इबादत तुमने भी नहीं की है। या रसूलुल्लाह, क्या मतलब? ये एक घराने को हराम खाने से बचा कर रहा है, लिहाजा ये हलाल रिस्क कमाने की बड़ी अहमियत है। सामीन मोहतरम, इसीलिए अमीरुल मोमिनीन रोजाना घर से बाहर निकल जाते हैं। आप देखिए, अमीरुल मोमिनीन कौन है? ये वो अली है जिसके तसर्रुफ में पूरी कायनात मौजूद है। अगर ये इशारे करे दीवार को तो दीवार सोने की हो जाए, कोई रिस्क की जरूरत नहीं, बल्कि सारा रिस्क इसी घराने से नसीब हुआ करता है। लिहाजा लेकिन अमीरुल मोमिनीन घर निकल रहे हैं, जा रहे हैं यहूदी के बाग में, जा रहे हैं वहां पर पानी ले रहे हैं। अच्छा, पानी भी दे रहे हैं, चाहे तो ठोकर मारते चश्मा जारी हो जाए, जब इस्माइल के कदमों से निकल सकता है तो यही है। लिहाजा अमीरुल मोमिनीन पानी भी खुद दे रहे हैं। अमीरुल मोमिनीन से पूछा जाए, आली, आप घर से निकल रहे हैं, इतना सफर करके आ रहे हैं इस बाग में, वो भी यहूदी का बाग है, और फिर यहां पर पानी भी दे रहे हैं, काम भी कर रहे हैं दूसरे, या आली आप इतने काम क्यों कर रहे हैं? बड़ी बड़ी माला जवाब दे कि देखो रहती दुनिया तक कयामत तक के आने वाले को मैं पैगाम दे रहा हूं, देखो भीख मांगना है हो सकता है, लेकिन मजदूरी करना है नहीं हो सकता। एक तो अमीर का बाबा सुबह सलाह, लिहाजा अमीर मोमिन का ये शेवा था और रोजाना घर से निकला करते थे। अच्छा, सिर्फ बाहर की जिम्मेदारी अमीर मोमिन की नहीं, बल्कि घर में भी जनाबे ज़हरा के साथ काम करवाया करते थे अमीरुल मोमिनीन। और सिर्फ अमीरुल मोमिनीन क्या, बल्कि रसूलुल्लाह जब आते थे तो वो भी जनाबे ज़हरा के साथ काम किया करते थे घर का। रिवायत खुद मौजूद है कि एक मरतबा रसूलुल्लाह तशरीफ लाए और जैसे ही आए तो देखा कि अमीरुल मोमिनीन और जनाबे ज़हरा मिलकर चक्की चला रहे, एक तरफ अमीरुल मोमिनीन है, एक तरफ जनाबे ज़हरा है और दरमियान में चक्की है। जनाबे ज़हरा एक तरफ से चलाती है, अमीरुल मोमिनीन एक तरफ से चलाते हैं और चक्की चल रही है। रसूलुल्लाह ने कहा कि ऐ अली और ऐ फातिमा, तुम दोनों में से ज्यादा कौन थक गया है? इससे पहले कि जनाबे ज़हरा कहती, अमीरुल मोमिनीन ने कहा, या रसूलुल्लाह, फातिमा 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 थक गई है। रसूलुल्लाह ने कहा, फातिमा आप उठिए, मैं आपकी जगह पर बैठता हूँ और चक्की चलाता। अब रसूलुल्लाह ने एक तरफ से चक्की चलाई और एक तरफ से अमीरुल मोमिनीन ने चक्की चलाई। या यूं कहूं मैं, एक तरफ वलीद का सरदार बैठा हुआ है, एक तरफ रसूलुल्लाह का सरदार बैठा हुआ है, दरमियान में एक चक्की नहीं चल रही, कायनात का निजाम चल रहा है।
जाते जाना कभी तक ये जुमले हैं कि दुनिया में जितना खैर है वो पहले इस दरवाजे पर परवरदिगार ने नाज़िल करता है, फिर यहां से कायनात तकसीम करता है। ये रिज़्क वगैरह, ये रिज़्क वो जितने खैर है उसमें से एक है। ये फ़कत रिस्क की बहस नहीं है कि रिस्क तकसीम हो सकता है या नहीं हो सकता। खुद ज़ियारत जामिया कबीरा के जुमले, जितना खैर है वो पहले परवरदिगार आलम इस दरवाजे पर नाज़िल करता है फिर यहाँ से सादिर होता है, जितना खैर है। सामईन मोहतरम, लिहाजा रसूलुल्लाह भी काम करवाया करते थे, अमीरुल मोमिनीन भी काम करवाया करते थे, लेकिन जनाब ज़हरा की फिर भी हालत क्या होती थी कि जब चक्की चलाती थी तो हाथों पर छाले और घर में काम कर करके शहजादी की हालत ऐसी हो जाती थी कि अमीरुल मोमिनीन को कहना पड़ गया, ऐ शहजादी आप अपने बाबा से एक कनीज की फरमाइश क्यों नहीं करती हैं, जाकर इल्तिमास कीजिए। शोहर की बात थी लिहाजा आ गई मस्जिद तक। जब मस्जिद में आई तो देखा बाबा जो है वो असहाब के साथ बैठे हुए हैं और गुफ्तगू फरमा रहे हैं। शहजादी ने देखा और वापस आ गई और कुछ नहीं कहा। रसूलुल्लाह को यहीं कहीं से पता चल गया कि शहजादी आई थी मस्जिद में। रसूलुल्लाह उठे उसी वक्त सहाबा में से और आए घर में और आकर कहने लगे, ऐ फातिमा आपने आने की क्यों जहमत की, मुझे बता दिया होता मैं खुद चलकर आ जाता, रिसालत खुद एहतराम में चलकर आ जाती फातिमा के पास। कहा आपने आने की क्यों जहमत की। अब देखिए जनाब फातिमा है हया का पैकर, शहजादी ने कुछ कहा नहीं या शहजादी से कहा नहीं गया कि किस तरीके से अपने बाबा से मुतालबा करे एक चीज का। अमीरुल मोमिनीन ने फौरन कहा, या रसूलल्लाह मैंने भेजा था फातिमा को। अच्छा देखिए आप जानते हैं ना, एक बेटी अपने बाप से ख्वाहिश कर सकती है या नहीं कर सकती, मुतालबा करना जायज़ है या नहीं जायज़ है, जायज़ है। और बेटी बिल्कुल अपने बाप से मुतालबा कर सकती है, लेकिन आप देखिए कि बीबी इतनी हया का पैकर है कि अपने बाप से जायज़ मुतालबा भी नहीं कर रही। शायद ये समझाना चाह रही हो, देखो मुसलमानों मैं हया का पैकर हूँ, मैं जब अपने बाबा से जायज़ मुतालबा नहीं कर सकती तो दरबार में आकर तुमसे नाजायज़ मुतालबा कैसे करूँगी, शायद समझाना ही मकसूद हो। लिहाजा अमीरुल मोमिनीन ने कहा या रसूलल्लाह मैंने भेजा था और एक कनीज की गुजारिश थी, चूंकि फातिमा दिन भर काम करती हैं थक जाया करती हैं। रसूलल्लाह ने कहा फातिमा कनीज से बेहतर चीज दूं। कहा जी बाबा दीजिए। कहा बस 34 मरतबा अल्लाह अकबर, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 33 मरतबा सुभान अल्लाह, यह बेहतर चीज है उससे। अब देखिए इस मिसाल को, वो घराना और है, अगर आप अपने ऊपर रखिए, अगर खुदा ना खास्ता किसी मोमिन को कोई तकलीफ हो जाए और वो मेरे पास आए और कहे किबला एक 5000 रुपये की ज़रूरत है आप दे सकते हैं, मैं कहूँ सूरह वाकिया पढ़ लीजिए, वो सामने से कहे देने तो दो ये वजीफे अपने पास रखो, वो सामने से यही कहेगा। लेकिन देखिए ये घराना है, वो घराना है जो दुनियावी और मादी गिदाओं से बरी है और इसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। रसूलल्लाह जानते हैं कि मेरी बेटी दुनिया की हर शय को ठुकरा देगी लेकिन जिक्र इलाही को नहीं ठुकराएगी। जिक्र इलाही के बगैर फातिमा नहीं रह सकती, ये घराना जिक्र इलाही के बगैर नहीं रह सकता, दुनिया की हर चीज के बगैर रह लेगा लेकिन जिक्र इलाही के बगैर नहीं रहेगा। यकीन ना है तो देख लीजिए, सर कट गया है लेकिन नोके सुना पर तिलावत कुरान जारी है, यह है घराना, जिक्र इलाही से हमेशा जुड़ा हुआ है। सामईन मोहतरम, यह एक सबब के किस तरीके से हमें तस्वीर फातिमा मिली है, और यह मशहूर मारूफ अहले सुन्नत की किताबों में भी है, हमारे पास भी है और ये बेशतर पढ़ी जाती है। एक और रिवायत है कि किस तरीके से हम तक ये तस्बीह पहुंची है और बहुत कम पढ़ी गई है, इसीलिए आपके सामने अर्ज कर रहा हूं, शायद आप महसूस हो इससे। शहजादी की उम्र मुबारक जब 9 बरस की हुई तो परवरदिगार आलम का हुक्म आया रसूलुल्लाह को कि आप अपनी बेटी की अब शादी कर दीजिए। तो रसूलुल्लाह ने ये बताया कि मैं अपनी बेटी की शादी करने जा रहा हूं, तो बड़े बड़े लोगों के रिश्ते आना शुरू हुए रसूलुल्लाह के पास, बड़े बड़े लोगों के रिश्ते आए। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा लेकिन मुझे एक शेर याद आ गया आज़िम भाई, जो मैंने कहा था एक मकाम पर, जो उसके मुकदमे के लिए मैं 2 शेर पहले पढ़ता हूँ और उसके बाद एक और शेर पढ़ता हूँ ताकि आप इससे लुत्फानंदोज हो सकें। किसी वक्त कहा था मैंने कि आसमां पर रहने वाले मेरे घर पर आ गए, आसमां पर रहने वाले मेरे घर पर आ गए, एक मजलिस ही रखी थी सब उतर कर आ गए, एक मजलिस ही रखी थी सब उतर कर आ गए, मजलिस शब्बीर का ये भी हमें सदका मिला, मजलिस शब्बीर का ये भी हमें सदका मिला, अंबिया बैठे जहां पर हम बराबर आ गए,
अंबिया बैठे जहां पर हम बराबर आ गए। अब सुनिए, जो जो आया था, नाम नहीं ले रहा, जो जो आया था नबी से फातिमा को मांगने, जो जो आया था नबी से फातिमा को मांगने, खुद नबी उनके घरों से बेटी लेकर आ गए। एक दो मिलकर बाबा से बोले सलावत पढ़ दें, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद। खुद नबी उनके घरों से बेटी लेकर आ गए। सामने मोहतरम किसी का नाम नहीं है। अब आप सोचते रहिए कि कौन कौन आया होगा रसूलुल्लाह के पास। बड़े बड़े लोग आए, या रसूलुल्लाह आपकी बेटी फातिमा का हाथ हमारे हाथ में दे दीजिए, हम खुश रखेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। लंबी चौड़ी दास्तान रसूलुल्लाह के सामने शुरू। रसूलुल्लाह सबको एक जवाब देते थे। जैसे रसूलुल्लाह का वास्ता नहीं बदलता था ना, जो भी आए मुश्किल में एक ही वास्ता होता था जिसका नाम अली इब्न अबी तालिब था, वैसे यहां पर जवाब भी एक ही था। जो आए या रसूलुल्लाह हमसे करवा दीजिए, रसूलुल्लाह कहते थे ये मामले का इख्तियार मेरे पास है ही नहीं, खुदा के घर की कनीज है, फैसला खुदा के हाथ में है, वो जिससे कहेगा उससे अक्द हो जाएगा। एक और शख्स आया रसूलुल्लाह के पास। अब जब सारे हरबे नाकाम होने लगे कि किस तरीके से जनाबे फातिमा का हाथ मांगे, एक और शख्स आया जिसका नाम है अब्दुल रहमान इब्ने औफ, शूरा का एक बंदा है ये भी, अब्दुल रहमान इब्ने औफ। ये आया रसूलुल्लाह के पास, बहुत रईस था ये, रईस मक्का से कहा जाता था, और इसके पास बेतहाशा दौलत थी और हजार ऊंट उस जमाने के सुर्ख ऊंट और पता नहीं कौन कौन से ऊंट इसके पास मौजूद थे, कई दुकानें और कई चीजें इसके पास मौजूद थी। आया रसूलुल्लाह के पास, या रसूलुल्लाह आप अपनी बेटी फातिमा का अक्द मुझसे करवा दीजिए, आप तो जानते हैं मेरे पास कितनी दौलत है। अच्छा, रसूलुल्लाह बज़ाहिर उस ज़माने में मुफलिसी की ज़िंदगी गुजार रहे थे, बोरी पर बैठना और ये सारी चीज़ें, खाक पर बैठकर दर्ज देना, ये तमाम तर चीज़ें रसूलुल्लाह ने अपनाई हुई थी। आप तो जानते हैं कि मेरे पास कितनी दौलत है, आप सिर्फ अपनी बेटी का अक्द मुझसे करवा दीजिए, मैं आपके घर से लेकर अपने घर तक ऊंटों की कतारें लगा दूंगा, और खाली ऊंट नहीं, उस पर सोने और चांदी और हीरे जवाहरात लाद दूंगा और आपके हो जाएंगे वो सारे। अक्द करवा दे आपके घर से लेकर मेरे घर के दरवाजे तक, जितने ऊंट आ सकते हैं सारे लगा दूंगा, वो सारे ऊंट आपके हवाले, बस अपनी बेटी का अक्द आप मुझसे करवा दें। रसूलुल्लाह ने देखा कि दौलत का रोब दिखाया जा रहा है, लिहाजा रसूलुल्लाह ने जमीन से कुछ कंकरियां उठाई और उसकी तरफ फेंकी। जब फेंकी तो कंकरियां थी, लेकिन उसके पास जब पहुंची तो वो मोती बन चुके थे, मोती बन गए, और उसके एक मोती की कीमत उसकी तमाम दौलत से ज्यादा थी। वो यार रसूलुल्लाह फेंक कर ये बताना चाह रहे हो, देखो दौलत का रोब सबको दिखाना लेकिन फातिमा के बाबा को मत दिखाना। हर किसी को दिखा लो दौलत करो लेकिन फातिमा को, फातिमा के बाबा को मत दिखाना। फातिमा कौन है जिसके मेहर में ये सारी खुदाई है, वो है फातिमा, फातिमा के बाबा को मत दिखाना। चला गया वहां से, पैगाम कुदरत आ गया, ए हबीब। अच्छा देखिए, परवरदिगार आलम ने भी नाम नहीं लिया कि अली से करनी है। परवरदिगार आलम ने कहा कि इंतजार किया जाए, कल है शबे जुमा, कल तारा जिसके दरवाजे पर उतरेगा उसी से मेरी, उसी से तुम्हारी बेटी का अक्द हो जाएगा। रसूलुल्लाह ने सब सहाबा में बता दिया कि कल शबे जुमा है, कल तारा जिसके दरवाजे पर उतर आया मेरी बेटी का अक्द उससे हो जाएगा। सारे सहाबा तैयारी करने लगे, सब ने अपने घरों को सजाना शुरू किया, सारे घर सजाना शुरू हुए, सब अपनी अपनी छतों पर इंतजार करने लगे। दो रातें सहाबा पर बड़ी भारी गुजरी है, एक खैबर की रात और एक ये वाली रात, बड़ी भारी गुजरी है सहाबा पर, सब इंतजार कर रहे हैं कि तारा कब उतरेगा। अमीरुल मोमिनीन कहां पर है? मुसल्ला इबादत पर। अली अपने रब के पास है, इबादत कर रहे हैं, सारे सहाबा अपनी छतों पर। जनाबे जहरा सितारे को देख रही हैं, या यूं कहूं जहरा जोहरा को देख रही है कि ये तारा किसके दरवाजे पर जाएगा। देखिए, तारा उतरना वही है जहां जहरा चाहेंगी, क्योंकि जहरा की रजा अल्लाह की रजा है, तारा वहीं पर उतरेगा। जनाबे जहरा देख रही हैं, सब पता है ना क्या बयान कर रहा हूं, तस्वीर कैसे आई। जनाबे जहरा देख रही हैं तारे को, तारे ने चलना शुरू किया, शहजादी की जुबान से निकला अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। 34 मरतबा अल्लाह अकबर हुआ, तारे ने अली के दरवाजे पर सजदा किया, शहजादी की जुबान से निकला अल्हम्दुलिल्लाह, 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 अल्हम्दुलिल्लाह। शहजादी का अल्हम्दुलिल्लाह कहना यह बता रहा है कि शहजादी चाहती थी कि ये तारा अली के दरवाजे पर आए, अल्हम्दुलिल्लाह इसी बात की तरफ इशारा है। और जब तक ये तारा अपनी जबीन मस करता रहा, शहजादी अल्हम्दुलिल्लाह कहती रही। 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहा,
इधर सितारे ने उठना शुरू किया, शहजादी की जुबान पर तस्बीह बदली, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और ये तारा चला गया आसमान पर और सबको पता चल गया कि तारा आया है अमीरुल मोमिनीन के दरवाजे पर और जनाब जहरा का अक्द और अली का अक्द तय हो चुका है। अब देखिए आप सबने रिवायत सुन भी ली और लुत्फ भी उठाया, लेकिन आजकल का जो जवान है ना वो आएगा मजलिस के बाद किबला कैसी बातें कर रहे हैं, वो रिवायत पढ़े जो अकल में आए। क्यों भाई, एक एक तारा दुनिया से बड़ा है हमारी, दुनिया छोटी है तारा बड़ा है, बात ठीक है तारा बड़ा है दुनिया छोटी है, अली का दरवाजा उसमें इतना सा और आप कह रहे पूरा तारा आ गया अली के दरवाजे पर, तो सामने मोहतरम घबराने की बात नहीं है, इसका जवाब रिवायत में ही मौजूद है। अगर जवाब ना होता तो आज सब रद्द कर रहे होते, ये ज़ईफ रिवायत है, ये नहीं चल सकेगी, ये अच्छी रिवायत नहीं है, सब यही कह रहे होते, लेकिन जवाब रिवायत में ही मौजूद है। जानते जवाब क्या है, कि जब तारा उतर रहा था तो अपने हजम को छोटा करता जा रहा था और उतरता जा रहा था, तारे ने पैगाम दे दिया आपने महसूस नहीं किया, तारे ने पैगाम दे दिया अगर दरवाजे अली से इज्जत चाहते हो तो यहां छोटा होकर आना पड़ेगा। अगर इज्जत चाहते हो कि इस दरवाजे से तुम्हें इज्जत मिले, अपने आप को गिरा कराओ, अपने आप को हकीर बताओ कि तुम्हारी कुछ औकात नहीं है इस दरवाजे के सामने। इस घर में जो रहते हैं वो बहुत बड़ी शान के मालिक हैं, हमारी उनके सामने कुछ औकात नहीं। यही मारिफत का तकाजा है कि इंसान सब कुछ झुटला दे और कहे कि उन हस्तियों की मारिफत है ही नहीं। जब झुटला दिया तो आप मारिफत के दर्जे में हैं, आपके पास मारिफत है, आपने कम से कम यह पहचान लिया कि ये वो हस्तियां हैं कि जिनकी मारिफत हकीकी हासिल नहीं हो सकती। तस्बीह फातिमा के दो सबब आपके सामने आ गए कि किस तरीके से तस्बीह फातिमा हम तक पहुंची, ये दो रिवायतें। अच्छा, जब तस्बीह आ गई अब इब्तिदान ये पोरों पर पड़ी गई और हाथों पर पड़ी जाने लगी, और ये रिवायत भी है कि अगर कोई शख्स अपने हाथों पर तस्बीह पढ़ता है तो मासूम ने फरमाया अगर वो कब्र में पहुंचा और अंधेरा हुआ तो तस्बीह फातिमा जिन पोरों पर पड़ी गई है वहां से रोशनी निकलेगी और कब्र नूरानी हो जाया करेगी। यह रिवायत में है, जो पोरों पर पड़ेगा उसके इन पोर से नूर साते होगा कब्र की तारीकी में। लिहाजा इब्तिदान पोरों पर पड़ी गई, उसके बाद शहजादी ने एक धागा लिया, पहले 34 गिरे लगाई, फिर 33 और फिर 33 गिरे लगाई, और फिर यह तरीका राइज होने लगा, इस तरीके से तस्बीह को पढ़ा जाने लगा, धागों पर लोग पढ़ा करते थे, ये शहजादी ने तरीका सिखाया। और उसके बाद जब जनाबे हमजा जंगे ओहद में शहीद हुए तो आप जानते हैं जनाबे हमजा का जिगर किस मलूना ने चबाया था और चाहता कि जनाबे हमजा को रुसवा करे, लेकिन देखिए शहजादी ने इज्जत कितनी दी है, आई जनाबे हमजा की कब्र पर और उनकी कब्र की मट्टी उठाई और उसके बाद उसी कब्र की मट्टी से तस्बीह को बनाया। शहजादी ने बताया देखो जो कब्र का एहतराम ना करे वो हिंदा वाला है, जो कब्र का एहतराम करे वो फातिमा वाला है। लिहाजा इससे तस्बीह बनाई गई, और जब तस्बीह बन गई तो अब लोग इस तरीके से खाक से तस्बीह बनाने लगे, और ये तस्बीह कब तक चली, चौथे इमाम के दौर तक, चौथे इमाम के दौर तक बिल्कुल इसी तरीके से लोग खाक से तस्बीह बनाते रहे और जनाबे हमजा की कब्र की सुन्नत के मुताबिक ये तस्बीह चलती रही। लेकिन जब दौर चौथे इमाम का आ गया, अब उस दौर में चूंकि सैयद शौदा हमजा थे लेकिन अब सैयद शौदा हुसैन है, लेकिन इमाम सज्जाद आए, आकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र से मट्टी ली और फिर इस कब्र से तस्बीह को बनाया और मट्टी से तस्बीह को तश्कील दे दिया। किसी ने पूछ लिया इमाम से कि मौला दो तरीके की तस्बीह आ गई, एक हमजा की कब्र की मट्टी की तस्बीह आई, एक हुसैन की कब्र की मट्टी की तस्बीह आई, अफजल कौन सी है? इमाम ने फरमाया हुसैन की कब्र की मट्टी की तस्बीह की ज्यादा फजीलत है। फरमाया क्यों? फरमाया वो जो हमजा वाली तस्बीह है अगर तस्बीह रुक जाए तो जिक्र रुक जाएगा, तस्बीह रुक जाएगी जिक्र भी रुक जाएगा। फरमाया लेकिन जो हुसैन की कब्र की मट्टी है अगर इंसान थक जाए तस्बीह खुद जिक्र करती रहेगी और इंसान का जिक्र बढ़ता रहेगा। एक दफा सलवात पढ़े मिलकर बावाज बुलंद मा सल्लल्ला हा मा। लिहाजा इस तरीके से तस्बीह फातिमा का सिलसिला चला और ये आज तक हमारे पास महफूज है, लेकिन बदकिस्मती से तस्बीह फातिमा से ही गाफिल है, अक्सर मोमिनीन जो है वो गाफिल हैं इस तस्बीह की नेमत से, इसकी अजमत क्या है, इसकी फजीलत क्या है। छठे इमाम ने खुद फरमाया जैसे तुम अपने बच्चों को वाजिब नमाज का हुक्म देते हो हम अपने बच्चों को तस्बीह फातिमा का हुक्म देते हैं, इस तरीके से तस्बीह फातिमा को हुक्म दिया जाता। मैं सिर्फ आपको नहीं कह रहा, खुद समेत कह रहा हूँ, अक्सर मुसल्ला समेट कर
नमाज खत्म हुई, इधर अल्लाह अकबर हुआ, मुसल्ला समेटा, चलो भाई। इमाम फरमाते हैं अगर कोई शख्स 1000 रकते नमाज पढ़े और तस्बीह ना पढ़े, लेकिन अगर एक शख्स 2 रकत नमाज पढ़े और तस्बीह पढ़ ले तो यह 1000 रकत पर भारी हो जाएगी। इतनी फजीलत है तस्बीह की, यह है तस्बीह फातिमा की फजीलत। और उलमा ने लिखा अपनी किताबों में कि यह तस्बीह हर परेशानी के लिए मुजर्रब है, हर परेशानी के लिए। देखिए शहजादी से तवस्सुल के कई तरीके हैं और अहले बैत अलैहिम सलाम ने तवस्सुल के कई तरीके दिए कि किस किस तरीके से हमें पुकारा जा सकता है। देखिए गैरों के पास वही जाता है जिसका वारिस मौजूद ना हो, ज़माने का इमाम भी मौजूद है और अहले बैत अलैहिम सलाम ने तवस्सुल का तरीका भी दिया कि देखो हमसे तवस्सुल करते रहो। सामईन मोहतरम, तस्बीह फातिमा, उलमा ने लिखा हर परेशानी दूर करेगी ये तस्बीह फातिमा। रिज़्क की परेशानी, औलाद की परेशानी, जो परेशानी हो, बस तरीका ये है कि इंसान को पुकारने आना चाहिए, क्योंकि उनके खजाने में कमी नहीं है, हमारे मांगने में कमी है, क्योंकि उनका खजाना लामहदूद है, परवरदिगार आलम का खजाना इन हस्तियों के पास मौजूद है। सामईन मोहतरम, और अगर किसी के पास इस तस्बीह फातिमा का भी मौका ना हो परेशानी में, तो फिर एक जुमला कहते या फातिमतो अगीसीनी, ए फातिमा हमारी मदद कीजिए। यह जुमला वो है जिसने बड़े बड़ों की जिंदगी बदल दी है। हमारे पास ऐसी हिकायत मौजूद है कि इस जुमले की कितनी बरकतें हैं। सामईन मोहतरम, बस एक ये हिकायत आपके सामने पेश करूं और मंजिल मसायब पर चला जाऊंगा, यकीनन आप इस रिवायत को महसूस करेंगे। जर्मनी का भी कहा जाता है, हॉलैंड का भी कहा जाता है, वाक्य बहरहाल कहां का है इससे गर्ज नहीं है। एक फैमिली वहां से आ गई मशहद मुकद्दस आयतुल्ला मोहम्मद हुसैन ब्रोजर्दी के पास, और ये वो मुजतहिद हैं कि जिन्होंने सबसे पहले तौज़ीउल मसाइल अवाम में राइज की। इनके पास एक फैमिली आ गई और आकर कहने लगी कि हम शिया हो गए। तो कहा कि शिया क्यों हुए, किस वजह से? कहा फातिमा, फातिमा की वजह से हुए। आज दुनिया में जितने अफराद शिया होते हैं 95% से ज़्यादा शिया जनाब ज़हरा की वजह से होते हैं, जनाब ज़हरा की वजह से। और किसी जाकिर का जुमला है कि जनाब आदम से लेकर इमाम हसन अस्करी तक तमाम मासूमों की मेहनत एक तरफ और जनाब ज़हरा की दरबार में 4 घंटे की मेहनत एक तरफ। जो शिया हो रहा है, जिससे पूछो शिया क्यों हुए, फातिमा, जिससे पूछो शिया क्यों हुए, जनाब ज़हरा, जिससे पूछो शिया क्यों हुए, जनाब सैयदा की वजह से। हर एक शिया हो रहा है जनाब सैयदा की वजह से। तो आयतुल्लाह ने पूछा तुम शिया क्यों हो गए? का वजह यह है कि हमारी इकलौती बेटी है और उस इकलौती बेटी का एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट में उसकी पसलियां टूट गई। कहा, अब सुनिएगा, कहा जब पसलियां टूटी तो कहा कि मेरी बेटी से चला नहीं जाता था, कभी दीवार का सहारा लेती थी, कभी कहीं बैठ जाती थी। अब अपना जहन आप खुद ले जाइए, कभी कहीं दीवार का सहारा लेती है, कभी कहीं बैठ जाती है, ज़्यादातर बिस्तर पर रहती है, ना चल सकती है ना फिर सकती है, बहुत कम उठती है। का ये आलम हो गया था। का फिर उसका बाप कहता है मैं बहुत परेशान था और मैं दरिया के किनारे खड़े होकर रोए जा रहा था। का अचानक से एक खातून आई जो हमारे पड़ोस में रहती थी। का वो खातून सैयद फैमिली से थी और उसको सब बीबी कहकर वहाँ पर बुलाते थे। का हम भी बीबी कहकर बुलाते थे उसको। तो उसने कहा कि तुम्हारी बच्ची के क्या हाल है? तो कहा मैंने कहा बीबी उसके बहुत बुरे हाल हैं और वो ज़्यादातर बिस्तर पर आराम करती है। तो उसने कहा ठीक है मैं मिलने आऊँगी आज शाम में। शाम का वक्त हुआ, ये खातून आ गई, डायरेक्ट गई मिलने उस बच्ची से और उस बच्ची से कहा का क्या हाल है तुम्हारे? कहा कि अगर कोई मुझे कहे कि दुनिया भर की दौलत दे दो और पसलियाँ ठीक करवा लो, तो मैं दुनिया की दौलत दे दूँगी और अपना इलाज करवा लूँगी। का लेकिन दुनिया भर के तबीबों ने, हुकमा ने, सब ने मना कर दिया है कि इसका इलाज नहीं हो सकता। मैंने कल अर्ज किया था ना, सारी हड्डियां जुड़ जाती हैं, पसलियां नहीं जुड़ा करती हैं। कहा अगर कोई मुझसे कहे कि सारी दौलत दे दो, दे दूंगी लेकिन अपना ये इलाज कर दूंगी, लेकिन तमाम तबीबों ने, तमाम हकीमों ने मना कर दिया है, ये इलाज नहीं हो सकता। ये खातून कहती है तमाम तबीबों ने मना कर दिया लेकिन एक तबीब है जो इलाज कर सकती है। का वो कौन? कहा वो तबीब इस वक्त तो नहीं है, वो 1400 साल पहले की तबीबा है। कहा वो इलाज कैसे करेगी? कहा वो कुदरत रखती है, वो रसूल की बेटी है, वो 18 साल की थी, उसकी भी पसलियां मुसलमानों ने तोड़ दी थी। कहा अगर उसे तुम पुकारो तो वो तुम्हारा इलाज कर सकती है। कहा कैसे पुकारूं?
का बस कहना है या फातिमा तो अगिसीनी, ए फातिमा हमारी मदद कीजिए। अगर ये सच्चे दिल से तुमने पुकार लिया तो तुम्हारी मदद हो जाएगी। वो बच्ची कहती है मैंने अपने बाबा को बुलाया, मैंने अपनी वालदा को बुलाया और कहा आप सब मेरे साथ मिलकर या फातिमा तो अगिसीनी कहें, शायद शहजादी की मदद हो जाए। ये खातून कहती है जिसे बीबी कहा जाता है, कहती मैं घर से बाहर आई, कहते सब या अंदर या फातिमा तो अगिसीनी कह रहे थे, कहते मैंने आसमान की तरफ देखा और मैंने हाथों को जोड़ा, शहजादी मैंने आपका वास्ता तो बता दिया है, अब मेरी इज्जत रखना आपके हाथ में है। कहते मैं आसमान की तरफ देखकर मैं भी कहती जाती थी या फातिमा तो अगिसीनी, या फातिमा तो अगिसीनी। कहते अचानक से घर के अंदर से चीखें बुलंद हुई, कहते मैं दौड़ कर गई, देखा वो बच्ची गश खा गई थी। बच्ची उठी तो सही सालिम उठी और ये कहते हुए उठी, अरे वो बीबी कहां गई, अरे वो खातून कहां गई, अभी कोई बीबी आई थी जिसने मेरा इलाज किया था। वो खातून कहती है मैंने पूछा कौन सी बीवी, का मुझे नहीं पता, का मुझे इतना पता है कि वो लगता तो जवान है लेकिन उसके बाल सफेद हो गए थे सारे के सारे। कहा उसने मेरे से हाल पूछा कि हाल क्या है, कहा मैंने कहा बहुत बुरा हाल है, मेरी पसलियां टूट गई है। उस बीबी ने बड़ा हसास जुमला कहा, कहा मैं जानती हूं जब पसलियां टूट जाती है बड़ा दर्द हुआ करता है, मुझे इस दर्द का पता है। उसके बाद उस बीबी ने कहा उठो मैं हुक्म देती हूं, कहा मैं नहीं उठ सकती मुझमें इतनी सकत नहीं है, कहा मैं हुक्म देती हूं उठो। वो बच्ची कहती है मैं उनके हुक्म पर उठी, मुझे शिफा मिल गई, मैं मोमिना हो गई, मैं इस्लाम ले आई। हाथों को जोड़कर कहूंगा ए शहजादी एक मोमिना को शिफा मिल गई, उसको तकलीफ से निजात मिल गई। शहजादी आपकी पसलियां 95 दिन तक ऐसे ही रही, ना जाने आप किस तरह सांस लेती। अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल ज़हरा, शहजादी आपको कोई गम ना दे सिवाय गमे अहले बैत के। अज़ादारों अपनी सदाओं को बुलंद कीजिएगा, जानते हैं ना अज़ादारों जहाँ भी मजलिस होती है उलमा कहते हैं दो बीबियाँ ज़रूर आती है, एक का नाम ज़ैनब कुबरा एक का नाम सकीना। जब सकीना आपको रोते हुए देखती है तो पूछती है फूफी अम्मा ये किस पर रो रहे हैं, जनाब ज़ैनब कहती है ए मेरी बच्ची ये हमारे आज़ादार हैं, ये हम पर रो रहे हैं, हमारा गम मना रहे हैं। सकीना नन्ने नन्ने हाथ अपने रुखसारों पर रखकर कहती है पुपी अम्मा अगर ये रोते हैं कोई ने तमाचे तो नहीं मारता, ताजियाने तो नहीं मारता। अजादारों हमारे रोने पर पाबंदी नहीं, अपनी सदाओं को बुलंद करते आइए। जनाबे फातिमा का गम मनाने बैठे हैं, ये गम हर किसी को मयसर नहीं होता। बस अजादारों जानते हैं जनाबे फातिमा की पसलियां कैसे टूटी हैं। अजादारों ये लईन जो आया है इसने खत लिखा है शाम वाले की तरफ, खत में इसने सब इकरार किया है। वो कहता है हम दरवाजे फातिमा पर आ गए, दरवाजे फातिमा पर आग और लकड़ियों को जमा किया गया, उस दरवाजे पर आग लग गई जिसे रसूल चूमा करते थे, जिसे रसूल आहिस्ता बजाते थे उस पर आग लग गई। अजादारो आकर कहा गया था ना अली को बाहर निकालो, हमसे सवाल करते हैं अली क्यों बाहर नहीं आए, खुदा की कसम अली उठकर आए थे लेकिन जनाबे फातिमा ने कहा ए अली मेरे हक की कसम आप वापस चले जाइए, शायद जनाबे ज़हरा सोच रही हूं अरे मैं रसूल की बेटी हूं मेरा तो एहतराम करेंगे। अजादारो उम्मत ने कैसा एहतराम किया, दरवाजे पर आग लगी उस दरवाजे को लाते मारी गई, शहजादी दरवाजे के पीछे। इमाम सादिक कहते हैं अरे उस दरवाजे में लोहे की मीख मौजूद थी जो सैयदा के सीने में प्रवस्त हुई, खून का फवारा। अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल ज़हरा। बस अजादारो शहजादी ने यहाँ पर बयान करना शुरू किए या अबता अहा कज़ा युफ़अलु बिहबीबतिक, ए बाबा ये आपकी चहेती बेटी के साथ क्या हो रहा है। अजादारो वो लईन कहता है कि जब शहजादी ने बैन किए मेरे दिल में रहम आया, कहता मैं उल्टे कदम वापस पलटने लगा, कहता लेकिन मेरे दिल में बुग़्ज़े अली गालिब आया, कहता मैं फिर आगे बढ़ा वह रकल तुलबाब मैंने दरवाजे को लात मारी, वह असर तो हा वरा अलबाब मैंने शहजादी को दरवाजे के पीछे दबाया, मुझे शहजादी के पसलियां टूटने की आवाज आए। शहजादी ने कहा फिजा मेरा मोहसिन कतल हो गया।
गया फिजा, मेरा मोहसिन कत्ल हो गया, अजादारो शहजादी जमीन पर गिर गई। अजादारो अब हम सुनते हैं ना, शहजादी को तमाचा लगा, अब सुनेंगे कैसे तमाचा लगा है। अजादारो कला में अरब में तमाचे के कई लफ्ज है, मेरी तरह देखिएगा, तमाचे के कई लफ्ज है। एक लफ्ज है जराबा, जराबा कहते हैं अगर कोई एक हाथ से अपनी पूरी ताकत से रुखसार के एक तरफ तमाचा मारे, इसे कहते जराबा। ये तमाचा नहीं लगा, एक तमाचा है लतमा, लतमा कहते हैं अगर कोई इतनी शिद्दत से रुखसार के एक तरफ मारे कि शायद गुमान हो के खून आ जाएगा, ये तमाचा भी नहीं लगा। अब सुनिए आजादारो, एक तमाचा है सफा का, स्वाद वा काफ, ये लईन कहता है रसूल की बेटी जमीन पर बैठी थी, उठना चाहा, वह सफक तो आ बेदैया, मैंने सहारा को दोनों हाथों से तमाचा मारा। छोटे इमाम कहते हैं तमाचा लगा हमारी दादी के गोशवारे टूट कर जमीन पर। अजर कमल अल्लाह, अजर कमल जहरा, अजीजों अपनी सजाओं को बुलंद कीजिए, थककर नहीं रोना है आजादारो, ये गम में आंसू बहाना किसी किसी को नसीब होता है, सदाएं बुलंद कीजिए। बस आजादारो, शहजादी को तमाचा लगा, कान लहू लहान हो गए। आजादारो जानते हैं इमाम हसन जब किसी जालिम के दरबार में गए थे ना, तो उसने मौला की बात को काट दिया था। इमाम ने कहा मैं खामोश हो जा, जरब ता उम्मी, तू वही है ना जिसने मेरी माँ को मारा था। सिर्फ ये नहीं कहा, का हत्ता अदमई तहा, इतना मारा था कि मेरी माँ लहू लहान हो गई थी। आजादारों आप सवाल करेंगे, अभी तो सीने से खून बहा, अभी तो कानों से खून बहा है, अभी तो पसलियों से खून बहा है, शहजादी पूरी लहू लहान तो नहीं हुई। अजादारो रिवायत सुनाऊं, जिगर फट जाता है अजादारो ये रिवायत सुनाते हुए। सुनिए अजादारो, रिवायत के जुमले हैं, शहजादी बेहोश हो गई थी, शहजादी को होश नहीं था, लेकिन जब होश आया, ये नहीं पूछा मेरा हसन कहाँ है, ये नहीं पूछा हुसैन कहाँ है, ज़ैनब उम्मे कुलसूम कहाँ है, का फिजा मेरा अली कहाँ है, कभी भी गले में रस्सी दरबार की तरफ खींचा जा रहा है। शहजादी उठी, अपने पसलियों पर एक हाथ रखा, एक हाथ अली के दामन में पकड़ा। अदादारों अब सुनेंगे अरबी जबान में, अगर एक शख्स को मारने का हुक्म दिया जाए ना, तो कहा जाता है इस रिब तू मार। मैं कहता हूं शहजादी को ऐसे ही हटा देते, अगर दो शख्स को हुक्म दिया जाए तो कहा जाता है इस रिबा तुम दोनों मारो, लेकिन अगर वहां पर जितने अफराद हो सबको हुक्म देना हो तो कहते इज रेबू। वो लईन कहता है जैसे ही जनाबे जहरा ने दामन पकड़ा, वो लईन कहता है इज रेबू फातिमा, सारे फातिमा को मारो, ताजियाने निकल आए, फन हालत सियात अला हबीबत रसूलल्लाह, रसूल की बेटी पर ताजियाने बरसे, शहजादी लहू लहान हो गई। आजादारो एक ताजियाना कुनफुस का ऐसा ताजियाना जिसमें मीखे लगी हुई थी, इसलिए इनने ताजियाना मारा, ये बाजू पर लिपट गया। अब समझ में आया शहजादी एक हाथ से तस्बीह क्यों नहीं पढ़ सकती थी, नमाज क्यों नहीं पढ़ सकती थी। इमाम हसन कहते हैं पूछा गया मौला से, मौला आप पर सबसे मुश्किल वक्त कौन सा था। इमाम हसन ने कहा वो वक्त वो था कि जब मेरी माँ एक तरफ बेहोश थी, एक तरफ मेरे बाबा के गले में रस्सी थी, हम बच्चों को यह समझ नहीं आ रहा था कि मां को बचाने जाए या बाबा के पास जाए। आजादारो अब आप इंसाफ से बताइए, जिसकी जोजा को इस तरीके से तमाचे मारे जाए, इस तरीके से ताजियाने मारे जाए, वो अली घर में कम ना आए तो और क्या करे। आजादारो आखिरी रिवायत, अमीरुल मोमिनीन आए शहजादी के सराने, हम रो रहे हैं जनाब फातिमा पर, सुनिए जनाब जहरा किस पर रो रही है। अमीरुल मोमिनीन को देखा आंखों से आंसू बहने लगे,
अली सब बर्दाश्त कर सकते हैं, फातिमा की आंखों में आंसू नहीं देख सकते हैं। फौरन कहा, या सैयदती मा युबकी के, अजादारो हम कहते ना ए मेरी शहजादी, हमारी औकात नहीं हम कहें, अली जैसा मौला कह रहा है ए मेरी शहजादी आप क्यों रो रही हैं। कहा या अली आपकी मजलूमियत पर रो रही हूँ। अली की आंखों से आंसू निकले, शहजादी ने हाथ बढ़ाया, अरे हाथ नहीं टूटा हुआ हाथ बढ़ाया, आंखों से आंसू साफ किए, कुछ सीने पर मले कुछ पहलू पर मले। कहा जहरा ये क्या किया? कहा या अली बाबा ने कहा था मजलूम के आंसू दर्द के लिए शिफा होते हैं, या अली आप मजलूम है, मेरा सीना बड़ा दुखता है, मेरी पसलियां बड़ी दुआ है परवरदिगार आलम से, परवरदिगारा हमारी इस इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, इन आंसुओं को रूमाल जनाब सैयदा में जगह इनायत फरमा। दुआ है परवरदिगार आलम से पालने वाले इन अय्याम का वास्ता जन्नतुल बकी की तामीर के असबाब जल्द अज जल्द मुहैया फरमा, तमाम मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, तमाम मकामात मुकद्दसा की ज़ियारत नसीब फरमा, ज़माने के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान अंसार में शुमार फरमा। मातम जनाब सैयदा।